In this video, we will learn the sound of birds, animals and insects. As you know, जितने भी एनिमल्स है, बर्ड्स है और उसके बाद इंसेक्ट है, उन सब के जो साउंड है वो डिफरेंट है और डिफरेंट होने के साथ साथ उनको हम अलग नाम से भी जानते हैं. लेट्स स्टार्ट विद फर्स्ट एनिमल, अ मंकी. मंकी मीन्स बंदर. मंकी का जो साउंड है वो है चैटर. मंकी का क्या साउंड है? chatter. What is the sound of monkey? Chatter. Okay. Next है lion. Lion का जो sound है वो है roar. Roar is the sound of lion. Roar is the sound of lion. Okay. Next है hen. Hen means मुर्गी. Hen means मुर्गी. तो hen का sound क्या है? cluck. Cluck is the sound of hen. Okay. Next है flies. Flies का sound क्या होता है? मक्खियों का buzz. भन बनाना. नेक्स्ट है एलिफेंट. तो एलिफेंट का क्या साउंड है? ट्रम्पेट. एलिफेंट का क्या साउंड है? ट्रम्पेट. व्हाट इज द साउंड ऑफ एलिफेंट? ट्रम्पेट. ओके. नेक्स्ट है डॉग. डॉग मीन्स कुत्ता. तो व्हाट इज द साउंड ऑफ डॉग? तो डॉग का साउंड है बाक. डॉग का क्या साउंड है? बाक. बाक मीन्स भौंकना. नेक्स्ट है कैट. एंड कैट के साउंड से तो सब फैमिलियर होते हैं. कैट का साउंड क्या है? म्यू. कैट का क्या साउंड है? म्यू. ओके. नेक्स्ट है एश. एश मीन्स गधा. तो एश का साउंड क्या है? ब्रे. व्हाट इज द साउंड ऑफ एश? ब्रे. ब्रे इज द साउंड ऑफ एश. ओके. नेक्स्ट है पिजन. पिजन मीन्स कबूतर. पिजन मीन्स कबूतर. पिजन का क्या साउंड है? कू. कू इज द साउंड ऑफ पिजन. ठीक है. नेक्स्ट है स्क्विरल. स्क्विरल मीन्स गिलहरी. स्क्विरल मीन्स गिलहरी. इसका गिलहरी का क्या साउंड है? स्क्विक. स्क्विक इज द साउंड ऑफ स्क्विरल. स्क्विक इज द साउंड ऑफ स्क्विरल. ओके. नेक्स्ट स्नेक. स्नेक मीन्स सांप. और स्नेक का जो साउंड होता है वो होता है हिश. हिश मीन्स होता है फुफकारना. हिश मीन्स क्या होता है? फुफकारना. एंड हिश इज द साउंड ऑफ स्नेक. नेक्स्ट स्पैरो. स्पैरो मीन्स गौरैया. स्पैरो मीन्स गौरैया. एंड गौरैया का साउंड है चर्प. चर्प मीन्स चहचहाना. CHIRP चर्प. CHIRP चर्प. चर्प भी कहते हैं और ट्विटर भी कहते हैं. स्पैरो के साउंड को हम चर्प भी कहते हैं एंड ट्विटर भी कहते हैं. उसके बाद है हॉर्स. हॉर्स मीन्स घोड़ा. हॉर्स मीन्स घोड़ा. एंड व्हाट इज द साउंड ऑफ हॉर्स? ने. ने इज द साउंड ऑफ हॉर्स. ने मीन्स हिनहिनाना. नेक्स्ट है डक. तो डक का क्या साउंड होगा? क्वैक. डक का क्या साउंड होगा? क्वैक. गोट. गोट मीन्स बकरी. गोट मीन्स बकरी. एंड गोट का क्या साउंड है? ब्लीट. गोट का क्या साउंड है? ब्लीट. नेक्स्ट है काउ. काउ का मूव भी होता है एंड लो भी होता है. मूव भी होता है MOO होता है एंड उसके बाद लो भी होता है. बर्ड. तो बर्ड का चर्प. बर्ड का चर्प. शिप. शिप का ब्लीट्स. शिप का साउंड क्या है? ब्लीट्स. शिप का साउंड क्या होता है? ब्लीट्स. नेक्स्ट है क्रोकोडाइल्स. क्रोकोडाइल्स का ग्रंट. ग्रंट इज द साउंड ऑफ क्रोकोडाइल. ओके. वुल्व्स. वुल्व्स का होगा हाउल या येल. वुल्व्स का क्या साउंड क्या होता है? गुरजना. हाउल मीन्स गुरजना ही होता है. वुल्व का क्या साउंड होता है? हाउल या येल.